दोस्तों देख सकते हो हमें इधर कुछ मिला है, क्या हो सकता है? हमें किसी राइट कान का हड्डी लग रहा है। और ये देख सकते हो कि काफ़ी हड्डी के अंदर काफ़ी अभी तक प्रोटीन लग रहा है हमें। अभी तक किसी ज़ॉम्बी बॉम्ब्स ने इसे खाया नहीं होगा, क्योंकि इसके अंदर अभी भी काफ़ी पुर्जा भरा हुआ है। और ऐसे इलाकों में ऐसी हड्डियाँ काफ़ी मिलती है। हमें लगता है कि इसे कोई टबाकी ने खाया होगा। हम इसको एक मुगली वाले टबाकी के लिए ले जाएंगे। और ये देख सकते हैं कि इसके अंदर से काफ़ी अच्छा व्यू दिखाई दे रहा है।